हेलो एवरीवन, अगर आपको क्रॉनिक नेज़ल कैटरा की प्रॉब्लम है, आपकी नाक से कंटिन्यूस पानी, बहुत वाटरी पानी जैसा निकलता रहता है हमेशा, जिसकी वजह से आपकी नाक के आगे के होल्स जो हैं वो बिल्कुल एकदम छिल गए हैं पानी निकलने की वजह से, और पीछे से भी आपको ऐसा महसूस होता है जैसे कुछ दर्द हो रहा है उसमें, उसको नाक को छिलने की वजह से, और डिस्चार्ज बहुत ज़्यादा येलोइश कलर का है जो कंटिन्यूस रहता है आपको छींकों के साथ, बार बार आपको छींकें कंटिन्यूसली आती रहती हैं। तो आप आर्सेनिक आयोड 30 की 2-2 बूंद दिन में 3 बार ले सकते हैं। बेटर होगा कि आप किसी होम्योपैथिक प्रैक्टिशनर के अंडर ही अपना कोई भी ट्रीटमेंट स्टार्ट करें, सो दैट यू विल गेट इंस्टेंट रिलीफ। थैंक यू।